नमस्कार, स्वागत है आप सभी का K2S न्यूज चैनल में। मैं हूं लक्ष्मीकांत शर्मा। आइए नजर डालते हैं आज की ताज़ा खबरों पर। कोटा जिले के राज विद्या केंद्र की टीम द्वारा प्रेरणा संस्थान नशा मुक्ति केंद्र में मानवता व शांति संदेश का आयोजन वीडियो के माध्यम से किया गया, जिसमें शांति वक्ता प्रेम रावत ने जीवन में चाहत व जरूरत को समझने की बात कही। आइए देखते हैं कार्यक्रम की झलकियाँ। इकोनॉमीज बढ़ेंगी, घटेंगी। कई बार जब मैं जाता हूँ, लोगों से बात करता हूँ शांति के बारे में, तो लोग शांति के बारे में कुछ नहीं सुनना चाहते हैं। नहीं। परंतु जब इकोनॉमी डाउन होती है ना, अच्छा आप बोलिए शांति की जरूरत है। हाँ, हमको शांति की जरूरत है कि जब सब कुछ ठीक था तब तक किसी को शांति के बारे में सुनने के लिए फुर्सत नहीं है, और आज सबको ये हो रहा है कि शांति की बात करो, शांति की बात करो, शांति की बात करो। क्यों? और मैंने कहा उन लोगों से, मैंने कहा हुआ क्या? हुआ ये कि एक कागज के टुकड़े को, जो कागज का टुकड़ा है उसकी कीमत थी हजारों, और इकोनॉमी डाउन हुई, रिसेशन आया, उसकी हो गई कुछ भी नहीं। आपने बदला कुछ नहीं। एक कागज का टुकड़ा जिसमें कुछ नहीं बदला, कुछ नहीं बदला, कहीं भी कुछ नहीं बदला। एक दिन आप अमीर थे, एक दिन आप गरीब थे, और उस कागज के टुकड़े को अगर रखे रहेंगे तो हो सकता है कि फिर आप अमीर होते, परंतु ये तो चक्कर हमेशा बना ही रहेगा। एक दिन अमीर, एक दिन गरीब, एक दिन कोई गरीब, एक दिन कोई। ये थी आज की ताज़ा खबरें। ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।